हाथी, एलिफेंट। ये क्या है? दिस इज अ ट्रक। ट्रक का डल्ला है ना। This. ये भी ट्रक है, पानी, ये कंक्रीट वाला है। Yeah. ये हमारे पास है मोटरसाइकिल। ये क्या है? ये हमारे पास ट्रक। ये है कार। ये क्या है? ट्रैक्टर। ये क्या है? ये कार है हमारे पास, आइस वाला। ये भी वैन है। ये क्या है? ये भी कार है। ये क्या है? ये भी कार है। ये क्या है? ये वैन है। ये क्या है? ये भी रेसिंग कार। रेसिंग कार रोड पे चलता है। ये क्या है? ये है मोटरसाइकिल, बाइक। रेसिंग मोटरसाइकिल। हाँ, रेसिंग वाला। हमारे पास ये क्या है? ये हमारे पास ट्रक है, आइस वाला। आइस वाला। इसके आँख है इसमें। ये क्या है? ये हमारे पास है स्कूल बस। स्कूल बस नहीं, ये पिंक बस है। हाँ, पिंक स्कूल बस है। ऑरेंज कलर है ये तो। नहीं, ये कौन सा है? ये है हमारे पास वैन। रेड। हाँ, रेड वैन। चलो, फुल हो गया। अब दूसरा कुछ देखो। ये क्या? ये ये भी हमारे पास कार है।